एक जंगल में एक तोता और बिल्ली रहते थे। तोता पेड़ पर बैठा रहता और चहचहाकर सबका मनोरंजन करता। बिल्ली उसे पकड़ना चाहती थी, पर वह तेज उड़ जाता। एक दिन बिल्ली ने तोते से दोस्ती करने का नाटक किया। तोता समझदार था। उसने चालाकी से बिल्ली की योजना समझ ली। उसने ऊंचे पेड़ पर बैठकर उसे चिढ़ाया और कहा, सच्ची दोस्ती में धोखा नहीं होता। बिल्ली शर्मिंदा हुई और माफी मांगी। तब से दोनों सच में दोस्त बन गए और साथ रहते।